कमाल भाई, आपको कुछ मशीन लेके आओ रात में खराटे के लिए। वो ऑटो ट्यून लगता है क्या आपके खराटों में? वैसे यार देखा जाए मुनावर के अंदर सल्लू भाई वाली क्वालिटीज है, तो मतलब सल्लू भाई की तरह तो खैर कोई नहीं बन पाएगा, लेकिन थोड़ी क्वालिटी तो है मुनावर के अंदर कि वो आगे चल के कभी बिग बॉस को होस्ट करे। हो सकता है भाई इन फ्यूचर अगर सल्लू भाई जो रिटायर होंगे तो मुनावर को मौका दिया जाए, क्योंकि मुझे तो इंडस्ट्री में ऐसा कोई लगता है नहीं जो आगे चल के ये जिम्मा उठा पाए। और भाई आप लोग देखना, अगर बाय चांस मुनावर बिग बॉस का होस्ट बन जाता है तो मेरी ये वीडियो जो है ये पक्का वायरल होगी। तो प्लीज मुनावर भाई थोड़ी सी मेहनत कर लेना और बिग बॉस का होस्ट